अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो के साथ और नई जॉब के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, पटवारी की एक ज़बरदस्त जो है वैकेंसीज अनाउंस की गई हैं, ज़बरदस्त भर्ती अनाउंस हो चुकी है। आज ही इसका एडवर्टाइजमेंट आया है। कौन कौन से इलाके के लोग अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई कर सकते हैं और आपकी एजुकेशन कितनी होनी चाहिए, मुकम्मल तफसील और इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मौजूद है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पटवारी की जॉब्स के लिए तो आपने वीडियो को आखिर तक देखना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना। वीडियो के आखिर में आप बताऊँगा कि इन जॉब्स को आपने कैसे अप्लाई करना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और ऐसी ही जॉब्स के मुतालिक, लेटेस्ट जॉब्स के मुतालिक वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और साथ बनी हुई बेल आइकन को भी लाजमी दबा दें, ताकि जब भी मैं जॉब्स के मुतालिक कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से पहुंच जाए। तो चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। जी दोस्तों, ये एडवर्टाइजमेंट है जो कि आज ही डेली नवाए वक्त में पब्लिश हुआ है 17 नवंबर 2021 को। इश्तिहार बाय भर्ती फील्ड स्टाफ पटवारी रेवेन्यू डिपार्टमेंट। इन इलाकों के लोग अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तो वो लाजमी गौर से देखें। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं पटवारी की जॉब्स के लिए, ज़िला फैसलाबाद, जंग, टोबा टेक्सिंग और उसके बाद चनियोट के जो लोग हैं, पंजाब के ये लोग हैं, पंजाब के लिए वैकेंसीज अनाउंस की गई हैं। तो आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। आखिर में बताऊँगा कि आपने अप्लाई कैसे करना है। फैसलाबाद ज़िले के लिए जो तहसील दी गई हैं उनमें सदर, चक जुमरा, जड़ावाला, तंदलावाला के जो तहसील है वहाँ के लोग जो अप्लाई कर सकते हैं। पटवारी बेसिक पे स्केल 9 आपको मिलेगा और जो असामियों की तादाद है वो यहाँ पे दी गई है। सदर के लिए 10 हैं, उसके बाद चक जुमरा के लिए 6 हैं, उसके बाद जड़ावाले के लिए 6, तंदलावाला के लिए 24 रखी गई हैं और ये मुश्किल बुनियादों पे परमानेंट बेसिस पे आपको मिलेगी, गवर्नमेंट की जॉब्स हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो बताया गया है वो जंग की जो तहसील हैं, जंग, शोरकोट, 18 हज़ारी, उसके बाद पोरसियाल लिखा हुआ है, टोबा टेक्सिंग की जो तहसीला है यहाँ से लोग जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पटवारी का बेसिक पे स्केल आपको 9 मिलेगा और यहाँ पे असामियों की तादाद भी यहाँ पे लिखी गई, आप देख सकते हैं। जिस इलाके से हैं उस इलाके की आप आगे जो है असामियों की तादाद है वो भी आपको लाजमी इनको नोट करें। उसके बाद टोबा टेक्सिंग की है, टोबा टेक्सिंग, गोजरा, कमालिया और उसके बाद पीर माल के जो तहसील के जो लोग रहने वाले हैं उसको अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक पे स्केल 9 पटवारी का है और आगे जो है असामियों की तादाद भी यहाँ पे बताई गई है। उसके बाद चनियोट है, चनियोट की जो तहसील है, चनियोट, लालिया और पवाना के जो लोग हैं वो अप्लाई कर सकते हैं बेसिक पे स्केल 9 पटवारी के लिए और यहाँ पे असामी की तादाद भी बताएगी। आगे यहाँ पे जाके यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया है कि आपकी तलीमी कबलियत कितनी होनी चाहिए। तलीमी असनाद पासशुदा ICS सेकेंड डिवीजन ग्रेड B या इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर किसी तस्लीम यूनिवर्सिटी से या कॉलेज से आपका होना ज़रूरी है। इंटरमीडिएट के लोग जो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे महारत बताई गई है कि आपके कंप्यूटर की महारत में ज़ाहिर शरात के हमरा टेस्ट की जाएगी। कौन कौन से आपके टेस्ट लिए जाएंगे? अंग्रेज़ी का आपका टेस्ट लिया जाएगा जो कि टाइपिंग स्पीड आपकी होगी वो 40 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, ये आपको आनी ज़रूरी है। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस टेस्ट लिया जाएगा जिनमें MS ऑफिस में जो है MS एक्सेल हो गया, उसके बाद MS वर्ड हो गया, उसके बाद MS पावर पॉइंट जो है इनमें आपसे टेस्ट लिया जाएगा। इन पेज उर्दू टाइपिंग स्पीड 25 अल्फाज फी मिनट हो जाए। इन पेज पे भी आपका टेस्ट लिया जाएगा जिनमें उर्दू आपसे जो टाइपिंग करवाई जाएगी जो उसकी स्पीड जो है वो 25 अल्फाज फी मिनट होनी चाहिए। एक्सेल में महारत, एक शीट फार्मूला आज के साथ एक्सेल आपको आना ज़रूरी है। इसमें आप को टेस्ट देना पड़ेगा और एक शीट में फार्मूला लगा के आपने वहाँ पे टेस्ट देना है। पावर पॉइंट में महारत 2 अदर स्लाइड्स आपने बनानी होंगी। जब आपके टेस्ट लिया जाएगा तो ये टेस्ट जो है आपसे लिए जाएंगे पटवारी की जॉब्स के लिए। अब आगे यहाँ पे बताया गया कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इसकी जो आखिरी डेट है वो 4 दिसंबर 2021 है। इससे पहले इन जॉब्स को आप अप्लाई कर सकते हैं। पटवारी रेवेन्यू फील्ड स्टाफ की सामी तहसील कैडर की है। मुतलका तहसील के रिहायशी उम्मीदवारान दरखास्त मुतलका असिस्टेंट कमिश्नर साहब मजाज अथॉरिटी को आप भेजेंगे। दरखास्त के हमरा आपने कौन कौन सी चीज़ें लगानी है? तलीमी कबलियत की मुसद्दका नकूल, कमिश्नर कार्ड, डोमिसाइल और 2 अदर पासपोर्ट साइज तस्वीर आपने लगानी है एप्लीकेशन के साथ और आपने सेंड कर देनी है। ऊपर जो एड्रेस दिया गया है और नीचे भी यहाँ पे एड्रेस आप देख सकते हैं। जो भी आपकी तहसील बनती है तहसील के या डिस्ट्रिक्ट के जो है मुतलका असिस्टेंट कमिश्नर साहब है उनके नाम पे आपने सेंड कर देनी है अपनी एप्लीकेशनें। उसके यहाँ पे बताया गया है कि बरारात मसूलों में दरखास्तें काबिल कबूल न होगी। आखिरी तारीख 4/12/2021 है। मसूल की जाने दरखास्तें जो है मुकर्रर तारीख के बाद उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद 5% जो अक़लियतों के लिए कोटा रखा गया है। उम्मीदवार को टेस्ट इंटरव्यू के लिए आने के लिए जो है TAD आपको नहीं दिया जाएगा। तो ये जॉब्स हैं, परमानेंट बेसिस पे जॉब्स अनाउंस की गई हैं। पंजाब के कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं उनके लिए। अगर ये जॉब्स आपको पसंद हैं तो लाजमी जॉब को अप्लाई करें। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को आपने लाइक कर देना है, वीडियो को आपने शेयर कर देना है। तो नेक्स्ट वीडियो तक आप लोग से इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफिज़।